बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन और आप सब लोग कैसे हैं? तो आज मैं आप लोगों के साथ चिकन नहारी की रेसिपी शेयर करने वाली हूं, जो कि बहुत ही जायकेदार बनती है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाएं, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए फिर सबसे पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स और इसके बनाने का तरीका देख लेते हैं। 750 ग्राम चिकन, एक बड़े साइज की प्याज, इसको फाइनली स्लाइस कर लेना है। 3 टीस्पून रोस्टेड चना पाउडर, ये देखिए ये मैंने ये जो चने आते हैं भुने हुए, तो ये मैंने इतने ही लिए हैं 3 टीस्पून। इसको मैंने इसका पाउडर बना लिया है। 1.5 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 100 ग्राम दही, 3 टीस्पून नहारी मसाला। ये मेरा होममेड नहारी मसाला है। इसकी रेसिपी मैं आपको बता चुकी हूँ, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से उसको फॉलो कर सकते हैं। 1/2 टीस्पून या टेस्ट के मुताबिक नमक। और इसको बनाने के लिए हमें चाहिए कुकिंग ऑयल। इसमें कुकिंग ऑयल थोड़ा सा जरा ज्यादा लगता है। और इसकी गार्निशिंग के लिए हमें चाहिए यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया, 2 हरी मिर्च। ये वाली आप हरी मिर्च लीजिएगा, बड़ी वाली, ये खास करके नहारी के लिए यही इस्तेमाल की जाती है। थोड़ा सा अदरक का पीस और एक नींबू, इसकी हम बारीक बारीक सब कटिंग कर लेंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने चूल्हे पर एक कढ़ाई रखी है। अब मैं इसमें ऑयल डालूंगी। मैं यहाँ पर ये मस्टर्ड ऑयल में बना रही हूँ। आप इसकी जगह रिफाइंड या घी भी ले सकते हैं, लेकिन ये मस्टर्ड ऑयल में बहुत ही जायकेदार बनती है। तो ये मस्टर्ड ऑयल को मैंने पहले दूसरे बर्तन में गर्म कर लिया था अच्छे से, और इसको थोड़ा सा ठंडा करके फिर ये मैं इसमें डाल रही हूँ। तो ये 2 बड़े चम्मच भरकर हम ये ऑयल लेंगे और इसको हल्का सा गर्म होने देते हैं। तो देखिए ऑयल गर्म हो चुका है, तो हम इसमें ये प्याज डाल देते हैं और इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। देखिए प्याज हमारी फ्राई हो चुकी है। हमें इसको इतना ही फ्राई करना है, इससे ज्यादा नहीं। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको भी अच्छे से इसमें फ्राई कर लेते हैं। अब इसी के साथ हम इसमें ये चिकन ऐड कर देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर इसमें, और इसको भी इसी के साथ फ्राई कर लेंगे। 2 से 3 मिनट हमें चिकन को इसमें फ्राई करना है। देखिए चिकन को हमने अच्छे से इसमें भून लिया है। तो अब हम इसी के साथ इसमें ये नहारी मसाला डालेंगे और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, क्योंकि हमारे नहारी मसाले में नमक बिल्कुल भी नहीं है। हमने इसमें नमक नहीं डाला था, तो जो भी नमक डालना है हमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसी में ही डालना है। और इसको अच्छे से हम मिला देते हैं और इसी के साथ हम इसमें ये दही डालेंगे। कुकिंग करते टाइम आपके हाथ अच्छे से धुले हुए होने चाहिए और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। ये देखिए इसमें से मसाला डलते ही एक बहुत प्यारी सी खुशबू भी आने लगी है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ताकि हमारे मसाले जो है वो अच्छे से भुन जाएं। बस थोड़ा सा डालेंगे हम आधा कप के करीब पानी, और इसको हम थोड़ा सा भून लेते हैं। देखिए ये अच्छे से भुन रहा है। तो अब हम इसमें 1 गिलास के करीब पानी डालेंगे। और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हमने गैस को हाई फ्लेम पर रखा हुआ है और इसमें एक बॉईल आने देते हैं।
इसमें बॉईल आ चुका है एक। तो अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू स्लो पर कर देते हैं और इसको कवर करके हम 10 से 15 मिनट इसी तरीके से इसको हम पकने देंगे। तो देखिए इसको पकते हुए पूरे 15 मिनट हो चुके हैं। हमने इसको 15 मिनट पकाया है और ये देखिए बहुत अच्छे से ये कुक हो चुका है। अब हम इसमें चने का जो हमने पाउडर बनाया था उसमें हमने थोड़ा सा पानी डालकर उसका एक पेस्ट बना लिया है। ये देखिए अब मैं इसको इसमें डालूंगी। इससे इस तरीके से हम एक हाथ से पकड़ के इसको डालेंगे और एक हाथ से हम इसको चलाते रहेंगे। ये देखिए कुछ लोग इसमें मैदा का भी पेस्ट बनाकर डालते हैं, कुछ लोग आटे का पेस्ट बनाकर डालते हैं, लेकिन हम ये स्पेशल दिल्ली वाली नहारी बना रहे हैं तो हमने इसमें रोस्टेड चना पाउडर का इस्तेमाल किया है हमने। अब हमने गैस को बिल्कुल स्लो पर कर देना है और इसको इसी तरीके से बहुत ही हल्की हल्की आंच पर हम इसको इसी तरीके से पकाएंगे। अब कम से कम 10 मिनट हमने इसको इसी तरीके से कवर करके इसको पकाना है। तो देखिए पूरे इसको 10 मिनट हो चुके हैं बहुत ही स्लो फ्लेम पर इसको पकते हुए। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और इसको 2 मिनट इसी तरीके से रख के रहने देते हैं कवर करके। 2 मिनट के बाद इसको खोलेंगे। देखिए इसको 2 मिनट हो चुके हैं। अब इसको हम ओपन करते हैं। ये देखिए हमारी नहारी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये रखने के बाद थोड़ी सी और गाढ़ी हो जाएगी। वैसे ये इतनी बिल्कुल सही है। अब हम इसके ऊपर ये बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटा अदरक जो कि इसके टेस्ट को और भी बढ़ाता है, और बारीक कटा हरा धनिया, और इसको फिर कवर कर देते हैं। अब ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अब हम इसको सर्व करते हैं। तो लीजिए हमारी दिल्ली स्टाइल चिकन नहारी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसको गर्मा गर्म तंदूरी रोटी के साथ सर्व कीजिए। आप इसको घर की रोटी के साथ भी सर्व कर सकती हैं जो कि बहुत ही जायकेदार लगती है और ये बनी भी बहुत ही जायकेदार है। तो आप इसको ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा और मुझे भी अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो इंशाअल्लाह ताला फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।